जय हिंद फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जानेंगे बेलर मशीन। तो बेलर मशीन है क्या? तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, विद द प्रॉब्लम ऑफ द फार्म जो फेयर जो हो रहा है बीइंग टेकन बाय द सुप्रीम कोर्ट, जो बेलर इज ए मशीन दैट द फैसिलिटेट एक्स2 जो ऑफ साइड है एंड स्टबल मैनेजमेंट हैज बीन इन डिमांडेड इन पंजाब एंड एडजस्टेड रीजन जो है, मतलब जो उसे मतलब सराउंडिंग रीजन है। देखिए बेलर मशीन हैड बीन अराउंड फॉर ए डिकेड, लगभग 10 साल से, एंड करेंटली अराउंड 2000 of them operate कर रहा है इन पंजाब में। Of this 168 are the highly subsidized, लगभग देखिए 50 से लेकर 80% तक अंडर द सेंट्रल क्रॉप रेशिड्यू मैनेजमेंट स्कीम के अंडर में, मतलब सब्सिडी अंडर में आता है। देखिए व्हाट इज द वेलर मशीन क्या है, अगर इसको जान लेते हैं। देखिए वेलर्स प्ले pivotal role in the suitable compression and acting as a hydraulic pressure to compact the crop residue into the dense and manageable packages. Okay, this compressed of your stubbles are securely bound using twin wire or stripping. Before using a beller machine, farmer क्या कर रहा है? Cut the crop residue with a tractor and mounted cut a tractor mounted beller machine compresses the stubble into the compact wheels using knitting. देखिए फ्रेंड, इसका सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए एनवायरमेंटल प्रिजर्वेशन, एलिमिनेट द नीड फॉर द क्रॉप स्टबल्स बर्निंग, कंट्रीब्यूटिंग टू रिड्यूस एयर पोल्यूशन एंड सॉइल डिग्रेडेशन। तो ये क्या करेगा? इसको रिड्यूस करेगा, एलिमिनेट करेगा। देखिए ये रिसोर्स एफिशिएंसी के साथ करेगा। द एफिशिएंटली कंप्रेसेस स्टबल मेकिंग इट इजियर फॉर द हैंडलिंग, ट्रांसपोर्ट एंड स्टोरेज। देखिए इट अलाउ करेगा फार्मर टू इमीडिएटली प्लॉ द फील्ड एंड सो द नेक्स्ट क्रॉप। इकोनॉमिक गेन क्या इसके रिलेटेड क्या होगा? देखिए अपॉन द revenue for revenue generation through sale of compressed stubble as a valuable resources. The other way to the handle the stubble क्या है? In situ treatment of stubble, for example crop residue जो management by the zero tiller machine and use of bio decomposer, that is push-up bio decomposer. देखिए use of technology, for example turbo happy seeders जिसको हम TSS कहते हैं, machine which can be uprooted and stubble and also be so sit in the area clear. The stubble can be used as much as for the field. देखिए what is the issue of the क्या हो रखा है इससे रिलेटेड? देखिए हाई इनपुट कॉस्ट है, जैसा कि सिंगल बिलर कॉस्ट अराउंड 14.5 लाख, लगभग 14.5 लाख पड़ता है विदाउट सब्सिडी, अगर आपको सब्सिडी छोड़ दिया जाए तो। करंटली दे आर अराउंड 700 नॉन सब्सिडाइज्ड वेलर ऑपरेटिंग इन पंजाब। देखिए नॉन सब्सिडी मतलब तो ये मतलब प्राइवेट सेक्टर पकड़ सकते हैं आप। एफोर्डेबिलिटी इशू हो, नो वेलर यूनिट were sold in the first 2 years after the being included under the crop residue management scheme के अंडर, फिर भी 2 साल तक मतलब ये बिक्री नहीं हुआ था। देखिए ऑन अवेलेबिलिटी ऑफ इनफ मशीन, पंजाब has around 32 lakhs hectares of a rice field, but only 15 to 18% of this area can be converted by the available whalers in the state. देखिए one whalers can convert only 15 to 20 acres in the day. देखिए व्हाट इज द स्टबल बर्निंग क्या है? स्टबल इज ए बर्निंग इज ए मेथड और रिमूविंग द पेडी क्रॉप, जो पेडी क्रॉप को जो धान काटने के बाद जो छोड़ देते हैं, जो छोटे छोटे जो मतलब रहता है, आप देखेंगे इस ऐसे रहता है। From the field of the sow, the wheat from the last week of the September to November and coinciding with a withdrawal of the southwest monsoon. देखिए स्टबल बर्निंग इससे प्रोसेस है अब ए सेटिंग ऑफ द फायर, तो उसके बाद जलाया जाता है उसको सूखने के बाद, एंड स्टोर द स्टबल्स तो लेफ्ट आफ्टर ए हार्वेस्टिंग ऑफ अगेन लाइक ए पेडी व्हीट एटसेट्रा. इट इज यूजुअली रिक्वायर्ड इन ए एरिया दैट यूज ऑफ कंबाइंड हार्वेस्टिंग मेथड व्हिच लीव्स crop residue behind.